ଭାରତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିକୁ ପୁରିଲା 3 ବର୍ଷ ଆଜି ଦୁଇଦିନିଆ ଅଖିଳ ଭାରତୀୟ ଶିକ୍ଷା ସଙ୍ଗମ ସମ୍ମିଳନୀର ଉଦ୍ଘାଟନ ଏବଂ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁମାନେ କୁନି କୁନି ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ରହିଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଆତ୍ମନିର୍ଭର ଭାରତ ଓ ସାମର୍ଥ୍ୟ ଉପରେ ନୂତନ ଶିକ୍ଷାନୀତିରେ ବେଶ୍ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦିଆଯାଇଛି ଏବଂ 2020ରେ ଆଜିର ଦିନରେ ହିଁ ଏହାର ଲାଗୁ କରାଯାଇଥିଲା। ଆଜି ଭାରତ ସଫଳତାପୂର୍ବକ ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିର ତୃତୀୟ ବର୍ଷ ପୂର୍ତ୍ତି ପାଳନ କରୁଛି। ଆଉ ଏହି ଅବସରରେ 2 ଦିବସୀୟ ଅଖିଳ ଭାରତୀୟ ଶିକ୍ଷା ସଙ୍ଗମ ତଥା ଶିକ୍ଷା ଉପରେ ଏକ ମହାକୁମ୍ଭ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ମଧ୍ୟ ଆୟୋଜନ କରାଯାଉଛି, ଯେଉଁଥିରେ ବିଭିନ୍ନ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନ, ଅଧ୍ୟାପକ, ଶିକ୍ଷକ, ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ, ସ୍କିଲ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ସଂସ୍ଥା ମଧ୍ୟ ସାମିଲ ରହିଛନ୍ତି। ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିକୁ 3 ବର୍ଷ ପୂରିଛି ଏବଂ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଆଜି ସମ୍ମିଳନୀର ଉଦ୍ଘାଟନ କରିବେ। ଅଖିଳ ଭାରତୀୟ ଶିକ୍ଷା ସଙ୍ଗମ ସମ୍ମିଳନୀ ଏହାର ଉଦ୍ଘାଟନ କରିବେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଭାରତ ହେଉଛି ଜ୍ଞାନର ପେଣ୍ଠସ୍ଥଳୀ, ଗତ 3 ବର୍ଷରେ ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିରେ ଉଲ୍ଲେଖନୀୟ ସଫଳତା ଦେଖିଛୁ ଆମେ, ଭାରତ ଇତିହାସରେ ଇଏ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ଶିଶୁ ଯତ୍ନ ଏବଂ ଶିକ୍ଷା ଆନୁଷ୍ଠାନିକ ବିଦ୍ୟାଳୟ ଶିକ୍ଷା ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ସମନ୍ୱିତ ହୋଇଛି। ଏହା ବ୍ୟତୀତ ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ପ୍ରଥମ ଜାତୀୟ ପାଠ୍ୟକ୍ରମ ଫ୍ରେମୱାର୍କର ବିକାଶରେ 3ରୁ 8 ବର୍ଷ ବୟସର ପିଲାଙ୍କ ପାଇଁ ଖେଳଭିତ୍ତିକ ଶିକ୍ଷାଦାନ ଉପରେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦିଆଯାଇଛି। ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିର ବାସ୍ତବ ଭାବନାକୁ ପ୍ରତିନିଧିତ୍ୱ କରୁଥିବା ରାଇଜିଂ ଇଣ୍ଡିଆ ପାଇଁ ପିଏମ୍ଶ୍ରୀ ବିଦ୍ୟାଳୟ ମଧ୍ୟ ସମଗ୍ର ଦେଶରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରାଯାଉଛି। ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତି 2020 ଏହାର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ଏବଂ ମୌଳିକ ଶିକ୍ଷା ସହିତ ମୁଖ୍ୟ ସ୍ରୋତରେ ସାମିଲ ହେବା ମାଧ୍ୟମରେ ଧନ୍ଦାମୂଳକ ଶିକ୍ଷା ଉପରେ ବିଶେଷ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଇଛି। ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଓ ଡ୍ରପ୍ ଆଉଟ୍ମାନଙ୍କୁ ଦକ୍ଷତା ଏବଂ ଧନ୍ଦାମୂଳକ ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ପ୍ରଦାନ ପାଇଁ ବିଦ୍ୟାଳୟଗୁଡ଼ିକରେ 5000 ସ୍କିଲ୍ ହବ୍ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରାଯାଉଥିବା କଥା କୁହାଯାଉଛି। ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିର 4ର୍ଥ ବର୍ଷ ପ୍ରବେଶ କରୁଥିବା ବେଳେ ଆଜି ଏହାର ସଫଳତାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି 2047 ସୁଦ୍ଧା ଏକ ବିକଶିତ ଭାରତ ଏବଂ ଜ୍ଞାନର ଆଦାନ ପ୍ରଦାନ ଓ ଶାନ୍ତି ଉପରେ କେନ୍ଦ୍ରିତ ଏକ ବିଶ୍ୱ ବ୍ୟବସ୍ଥାର ପ୍ରତିଷ୍ଠା। ଆଜି ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିକୁ 3 ବର୍ଷ ପୂରିଛି। ଏହି ଅବସରରେ ଆଜି 2ଦିନିଆ ବା 2 ଦିବସୀୟ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି। ଅଖିଳ ଭାରତୀୟ ଶିକ୍ଷା ସଙ୍ଗମ ତଥା ଶିକ୍ଷା ଉପରେ ଏକ ମହାକୁମ୍ଭ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଆୟୋଜନ କରାଯାଇଛି। ଅଖିଳ ଭାରତୀୟ ଶିକ୍ଷା ସମାଗମ ସମ୍ମିଳନୀର ଆୟୋଜିତ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ସିଧାସଳଖ ଚିତ୍ର ଦେଖାଉଛୁ ନୂଆଦିଲ୍ଲୀରୁ। ଆଜି 2ଦିନିଆ ଅଖିଳ ଭାରତୀୟ ଶିକ୍ଷା ସଙ୍ଗମ ସମ୍ମିଳନୀର ଉଦ୍ଘାଟନ କରିବେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି। ଆତ୍ମନିର୍ଭର ଭାରତ ଏବଂ ସାମର୍ଥ୍ୟ ଉପରେ ସବୁବେଳେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦିଆଯାଇଛି ନୂତନ ଶିକ୍ଷାନୀତିରେ। ଇଏ ବଡ଼ ଗୁରୁତ୍ୱ ଯେ ଆତ୍ମନିର୍ଭର ଭାରତ ଆଉ ସାମର୍ଥ୍ୟ ଉପରେ ନୂତନ ଶିକ୍ଷାନୀତିରେ ବେଶ୍ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦିଆଯାଇଛି। 2020ରେ ହିଁ ଆଜିର ଦିନରେ ଏହାର ଲାଗୁ କରାଯାଇଥିଲା। ଆଜି ଭାରତ ସଫଳତାପୂର୍ବକ ଜାତୀୟ ଶିକ୍ଷାନୀତିର ତୃତୀୟ ବର୍ଷ ପୂର୍ତ୍ତି ପାଳନ କରୁଛି। କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆରମ୍ଭରୁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି, କଥା ହେଉଛନ୍ତି। ଯେଉଁ ଏକ୍ଜିବିସନ୍ ରହିଥିଲା ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଏ ଏକ୍ଜିବିସନ୍ର କରାଯାଇଥିଲା ଏବଂ ଯେଉଁଥିରେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ବର୍ତ୍ତମାନ ତାକୁ ପରଖୁଛନ୍ତି, ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ଶିକ୍ଷକ ଅଭିଭାବକ ରହିଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି। ନୂଆଦିଲ୍ଲୀରୁ ସିଧାସଳଖ ଦୃଶ୍ୟ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଉଛୁ। ଅଧିକ ସୂଚନା ପାଇଁ ଆମ ସହିତ ଫୋନ୍ଲାଇନ୍ରେ ଯୋଡ଼ି ରହିଛନ୍ତି ଦିଲ୍ଲୀ ରିପୋର୍ଟର ଗଗନ ବିଶ୍ୱାଳ। ଗଗନ, ବର୍ତ୍ତମାନର ଚିତ୍ର ଆମେ ଦେଖୁଛୁ, ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରୁଛନ୍ତି।
देखो निश्चित भाव प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी प्रगति मैदान जो नवनिर्मित भारत मंडपम रही माधुरी पुटे प्रकाश से पहुंची सारी सर्वप्रथमे जमी पूर्व सूचना देखी बाहर गेट रु चित्र देखी सर्वप्रथमे जो एग्जिबिशन थी जो प्रदर्शनी विभिन्न जो विद्यालय विभिन्न अनुष्ठान जो छात्र छात्री मैंने आने कला कौशल स्किल को प्रतिपादित कर किसी छात्र रही जो मैंने रिसर्च अनुष्ठान रही समस्त जो किसी परिकल्पना रही जो थीम गुड़ को लेकिन आस कि सजाई सर्वप्रथमे प्रधानमंत्री से गैलरी बर्तन परिदर्शन करू एजुकेशन पॉलिसी रूपरेखे केते सफल होती भारत से तार गोटे छलक ये प्रदर्शनी कहले अत्युक्ति हे ना आप देखिए विभिन्न वर्गर जो छात्र छात्री मैंने अच्छा किए लाइट रो देखा तो किए बिल्डिंग कैपेसिटी केमती वृद्धि होती जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी केमती बिल्डिंग कैपेसिटी त्वरित प्रक्रिया क्रियान्वयन होती किए प्रदर्शन दूसरी किए रोबोटिक टेक्नोलॉजी उपर प्रदर्शन दूसरी तो किए आमर जो ब्रोंज रही सिल्वर रही विभिन्न जो कलाकृति रही किए प्रदर्शन दूसरी गोटे आज कहीपारे कला कारीगरी साइंस टेक्नोलॉजी सब कथा को ये गोटे प्रकार रूपांतरित कराई दृश्य को देखने लगुच जमीक आम समय जमी विज्ञान मेला आप मन जमी विज्ञान मेला शिशु मेला जमी प्रदर्शनी हुए जो छात्र छात्री मैंने रही था ज्ञान कौशल को से प्रतिपा कर चित्र फिलिंगस आसने से निकट में जो आम शिक्षक को पाथलु जो ब्लक एजुकेशन अफिसर को पाथलु से प्रधानमंत्री को निजे पाने तेणु या ठू बड़ सौभाग्य से कई नपर से पाला कहीं ये गोटे बड़ प्रोत्साहन जो आप छात्र अवस्था देशर प्रधानमंत्री को आप निकट में पाँच आप जो चिंता करो परिकल्पना नहीं कि आप घर छात्र छात्री सहित शिक्षक मान सहित जो आलोचना करी विचार विमर्श करी आप जो प्रदर्शनी प्रदर्शित करा विषय में प्रधानमंत्री जो पचार से विषय में सूचना दूसरी तेणु याठू बड़ गर्वर विषय से पाई किसी ही नपर ए गोटे बड़ कन्फिडेन्स बिल्डअप कर पिला क्षेत्र में जो मैंने आगामी दिन में किए डक्टर हवा लक्ष्य रखी किए इंजीनियर हवा लक्ष्य रखी किए ज्ञान कौशल क्षेत्र में एआई क्षेत्र में रोबोटिक इंजीनियरिंग क्षेत्र में किए स्टोन इंजीनियरिंग रे किए क्राफ्ट इंजीनियरिंग रे किए विभिन्न क्षेत्र में जो मैंने आगक जावाई चाहूंट से निश्चित भाव गोटे बड़ पुस्तक हे आज दिन में निश्चित भाव समस्त खास कर जो छात्र छात्री मैंने कार्यक्रम में जोड़ी होती जो मैंने लाइव देखुं जो मैंने लाइव प्रेजेंट अच्छा से समस्त ये गोटे बड़ उदाहरण हो पाए और देखिए ये जो दुदिनिया कार्यक्रम रही केवल विचार विमर्श हेब ना जो आलोचना हम जो रणनीति प्रस्तुत हे जो सफलतार कहानी देखिए समस्ते शुणे से सफलतार कहानी को समस्त बंटा जा शिक्षा समागम जो कार्यक्रम होद्यालय नहीं उच्च शिक्षानुष्ठान जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट आम रही या सहित जोड़ी कौशल विकास और सौभाग्यवशत दुईट जाक विभाग दायित्व जड़े ओडिया हाथ रही केन्द्र शिक्षामंत्री धर्मेन्द्र प्रधान देखते कौशल विकास को शिक्षा मंत्रालय सहित जॉइंट कर भारत वर्ष जिते शिक्षा मंत्रालय सहित कौशल विकास को चिंता कराइला से प्रथम थर पर जिते मंत्रालय सृष्टि होता तार गुरु दायित्व केन्द्र शिक्षामंत्री हाथ में रही है जिते से पेट्रोलियम विभाग दायित्व थे तेणु जेत बर्तमान दुईट जाक विभाग हाथ रही तेणु जॉइंट भेंचर हिसाब से किभ त्वरावित कर निश्चित भाव ये जो खसड़ा प्रस्तुत हो जो आलोचना हम जो विचार विमर्श करेंगे प्रधानमंत्री जो टीप देते निश्चित भाव तो आगामी दिन में गोटे इम्प्लीमेंटेशन हो ग्राउंड लेवल या सहित जो पीएम श्री योजना जो जोटा कि प्रथम थर पर डिक्लेयर होता चलित वर्ष बजेट पीएम श्री योजना तार जो पांची जो प्रथम किस्ती रोकू आज देशवासी उद्देश्य प्रधानमंत्री यही कार्यक्रम ही यू डिक्लेरेशन देवे निश्चित भाव आगामी दिन देखिए पीएमसी योजन गोटे बड़ फायदा ब्लॉक लेवल डिस्ट्रिक्ट लेवल छात्र छात्री मैंने या छड़ा देखिए जो बारती भाषा जो भारतीय भारती जो आंचलिक भाषा रही से जो ट्रांसलेटेड जो गुड़े जो बुक्स गुड़ी को आगुरी केवल देखिए आप हिंदी इंग्लीश सीमित रोला
तेणु बर्तमान डिजिटल लांगुएज शिक्षा दक्षता विकास पाठ्य पुस्तक गुड़िक रोमोचन करेंगे आगामी दिन सहित सब रिजनाल लांगुएज अवेलेबल हो पाए तो निश्चित भाव ये जो दुईदिनिया कार्यक्रम यार गोटे गुरुत्व रही पूर्व वर्ष होता अखिल भारतीय शिक्षा समागम ये तृतीय कार्यक्रम एवं एनईपी को तीन वर्ष पूरी तेणु या भितर जो जो पॉलिसी अणा जाता जो 2020 जो प्रथम योजनार परिकल्पना कराइला से जो पॉलिसी गुड़ी को लेकिन लक्ष्य रखाइला से सक्सेस होती कौन आउ इम्प्लीमेंटेशन उच्च शिक्षा दक्षता प्रतिष्ठान जो विशेषज्ञ मान रही समस्ते निश्चित भाव एर मत रखे मत विनिमय हम एवं या कोई निश्चित भाव आगामी दिन में जो गुणात्मक शिक्षा कथा कह जो शासन सामानता कथा कह जो सामाजिक अर्थनैतिक अनग्रसर गोष्ठी प्रसंग कथा गुड़िक रही जो जातीय प्रतिष्ठान गुड़िकर जो रैंकिंग फ्रेमवर्क कथा रही ये सब गुड़िक अंतर्जातीयकरण किभली भाव कर भारतीय शिक्षा को किभली भाव विश्व गोटे दबा वृद्धि कर दिगरे निश्चित भाव गोटे चूड़ानकारी पदक्षेप ग्रहण करा निश्चित भाव दुई दिन कार्यक्रम जो रही अनेक गुड़े एजेंडा रही या भितर आज प्रथम दिन रोच प्रथम दिन में मुख्यतः दुई तीन कार्यक्रम रहिबो प्रथम कथा हूँ पीएम श्री योजन प्रधानमंत्री पांठी देशवासी को उत्सर्जित करेंगे एक्जिबिशन बोली देखिले जो प्रधानमंत्री इतनी जी जो यूनिवर्सिटी प्रोफेसर मान रही जो जो विशेषज्ञ मैंने आश्चित भाव निज निज मध्य मत विनिमय करेंगे छात्र छात्री को निजर अभिज्ञता बाटे और छात्र छात्री खास कर जो रिमोट एरिया जो जगह देखिए लॉकडाउन जो कोविड आसला जो जो जगह इंटरनेट फैसिलिटी थी पाने बहुत भल भाव में पाठ पढ़ी पारे ऑनलाइन शिक्षा व्यवस्था किंतु जो एवं भी किसी प्रॉब्लम रही भाव दूरभि एनईपी रे समस्ते इक्वल एजुकेशन पाई से निजर निश्चित भाव आलोचना व्यापक आलोचना विचार विमर्श रणनीति प्रस्तुत कर दुई दिन कार्यक्रम में।